हमारे हमसाया मुल्क इंडिया में 61 बच्चों की डेथ होती है एक स्पेसिफिक कफ सिरप की वजह से, जिसमें इथाइलीन और कुछ ऐसे कंपाउंड्स थे जिनकी वजह से बच्चों को पॉइजनिंग हुई और 61 के करीब बच्चे मारे गए। जब तक इस मामले पर रिसर्च होती और वो कंपाउंड्स पकड़े जाते जिनकी वजह से पॉइजनिंग हुई, 7 से 8 मजीद बच्चों की डेथ हो गई। अब इसके बाद वहाँ पे कुछ स्पेसिफिक ब्रांड्स के कफ सिरप को बैन कर दिया गया। लेकिन आज जिस टॉपिक पे मैं आपको लेके आया हूँ वो बहुत क्रूशल है, हर घर का मसला है, जिस पर मेडिकल प्रोफेशनल्स तो बहुत बोल रहे हैं और बहुत पब्लिक अवेयरनेस फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर लोगों को समझ नहीं आती। इस अज़म के साथ कि आप इस बात को समझ जाएं, मैं इस वीडियो में आपके सामने एक क्वेश्चन लेके आया हूँ कि जब आपके बच्चे को खांसी होती है तो आप भी मेडिकल स्टोर पे सिंपल खांसी का सिरप ला के उसे पिला देते हैं? जी हाँ, आप पिलाते हैं। तो आज हम बताएंगे आपको कि कैसे एक खांसी का सिरप आपके बच्चे को वेंटिलेटर तक लेके जा सकता है। इस वीडियो में मैं स्पेशली बच्चों के बारे में बात कर रहा हूँ जिनके रेस्पिरेटरी मसल्स बहुत वीक होते हैं, यानी कि इंसान को सांस लेने के लिए पट्ठों की मदद ज़रूरत होती है। एक मसल होता है डायफ्राम, उसकी ज़रूरत होती है। तो बच्चों में ये बहुत कमज़ोर होते हैं, उनका कफ रिफ्लेक्स यानी कि खांसी करने की ताकत ऑलरेडी बहुत कमज़ोर होती है। तो क्या होता है जब आपके बच्चे को खांसी हुई, 10 साल से कम बच्चों की बात कर रहा हूँ, बिकॉज आई हैव सीन सच केसेस। क्या होता है कि आपके बच्चे को खांसी हुई, आप बाजार में गए, आपने एक कफ सिरप ले आए, आपने बताया मेरे बच्चे को खांसी, और मेडिकल स्टोर वाले ने कफ सुप्रेसेंट, बात गौर से सुनिएगा, कफ सुप्रेसेंट आपको दे दिया। कफ सुप्रेसेंट ऐसे सिरप को कहते हैं जो खांसी को ख़त्म कर देता है। इसमें यूजुअली डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन और कोडीन वगैरह इस्तेमाल होते हैं। ये आपके ब्रेन में से कफ रिफ्लेक्स को सुप्रेस कर देते हैं और आपके खांसी करने की जो ताकत है, कुव्वत है, वो ख़त्म हो जाती है। यूजुअली आपका एयरवे सूथ हो जाता है और आप खांसी नहीं करते। आपका जो ब्रेन स्टेम है वो सिग्नल ही नहीं भेजता खांसी की, बेशक आपको खांसी की ज़रूरत हो। अब होता इस तरह के बच्चों को यूजुअली इन्फेक्शन होता है और उनको प्रोडक्टिव कफ होती है, यानी कि रेशे वाली खांसी। जब रेशे वाली खांसी पे आप कफ सुप्रेसेंट डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन और कोडीन वगैरह देंगे तो आपका बच्चा खांसी को सुप्रेस कर चुका है और उसकी छाती में स्क्रीशंस, बलगम रेशा भरा पड़ा है। अब वो निकालेगा कैसे? दिस इज द क्वेश्चन फॉर यू ऑल। आपके बच्चे को खांसी हुई, आपने खांसी का सिरप खरीदा, आपने अपने बच्चे को खांसी का सिरप पिलाया। अब क्योंकि उसको इन्फेक्शन की वजह से प्रोडक्टिव कफ थी, यानी कि रेशे वाली खांसी थी, अब वो रेशा बाहर नहीं निकाल रहा। जब रेशा बाहर नहीं निकालेगा तो इन्फेक्शन होगा, इन्फेक्शन मज़ीद वर्स होगा, बच्चा सीवियर निमोनिया की तरफ जाएगा, बच्चा उससे आगे 2 स्टेप हॉस्पिटल में एडमिट हो सकता है, इवन के आईसीयू में जा सकता है, उससे आगे रेस्पिरेटरी फेलियर में जा सकता है, उससे 2 स्टेप आगे वेंटिलेटर पर भी जा सकता है। मी एज अ रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट, मैं ये आपके सामने चीज़ पेश कर रहा हूँ कि वेन एवर योर चाइल्ड, आई एम नॉट आस्किंग अबाउट द एडल्ट्स, एडल्ट्स में कफ रिफ्लेक्स एंड सम सॉर्ट ऑफ मसल्स इतने एक्टिव होते हैं कि वो अपनी स्क्रीशंस को क्लियर करने की ताकत रखते हैं, जबकि बच्चे जो होते हैं ना, उनके मसल्स बहुत वीक होते हैं। तो उनमें जब आप कफ सुप्रेसेंट बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं विदाउट नोइंग दैट विच टाइप ऑफ कफ इज़ योर बेबी और इज़ योर चाइल्ड हैविंग, आपको पता नहीं है कि उसको खुश्क खांसी है या रेशे वाली खांसी है, और आप खुश्क खांसी वाला सिरप डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन या कोडीन एट्सेट्रा जितने भी कफ सुप्रेसेंट हैं, अगर वो आप उसको पिला देते हो और उसकी कफ सुप्रेस हो जाती है, स्क्रीशन अंदर इकट्ठी होती रहती हैं,
इसका क्या नुकसान होगा? टाइप 1 फेलियर, ऑक्सीजन बॉडी में कम हो जाएगी। टाइप 2 फेलियर, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगी, खून की तेजाबियत बढ़ जाएगी, यानी कि पीएच कम हो जाएगी। तो इससे क्या होगा? आपका बच्चा बहुत शदीद बीमार हो सकता है और इसके बहुत संगीन नताइज हो सकते हैं। लिहाजा आज के बाद जब भी आपके बच्चे को या बच्ची को खांसी हो तो अपने डॉक्टर के हदायत के मुताबिक वो वाला सिरप लें जिसकी उसे ज़रूरत है। मेरी एक करस्पॉन्डिंग वीडियो है कफ सिरप के ऊपर कि कौन से कितने किस्म के कफ सिरप होते हैं और किसको किस जगह पे यूज़ किया जाता है। आप उस वीडियो को देख लें, आपको मज़ीद अंदाज़ा हो जाएगा। रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट असलान साइनिंग ऑफ।